Welcome to my study channel. Friends, our today's topic is Current Affairs 2020. These are one-liner series and second part on this topic. So friends, without wasting time, let's start. Question number 1 is India's first garbage cafe for rag pickers inaugurated on dash. Here answer is October 10, 2019. Most important question. Additional information is in Ambikapur of Surguja district of Chhattisgarh state. Friends, India's first garbage cafe for rag pickers inaugurated on October 10, 2019. Which place? Ambikapur. Which district? Surguja. And which state? Chhattisgarh. Next question is, which city had received 5-star rating of garbage free cities? Here answer is Ambikapur city. Next question is, which city had declared India's second cleanest under central government's Swachh Sarvekshan 2019? Answer is Ambikapur city. Here N जो है ये थोड़ा सा मिस प्रिंट हो गया यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है टाइपिंग एरर है, N की जगह पे M होगा, अंबिकापुर सिटी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 4, विच इज इंडियाज फर्स्ट क्लीनेस्ट सिटी अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेक्षण 2019. स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 के अनुसार जो है फर्स्ट क्लीनेस्ट सिटी कौन सी है? इंदौर, दैट इज मध्य प्रदेश में है इंदौर. सो आपको याद रखना है इंदौर जो है ये फर्स्ट क्लीनेस्ट सिटी है एज पर स्वच्छ सर्वेक्षण 2019, और सेकंड कौन सी है? अंबिकापुर सिटी. नेक्स्ट इज MHRD लॉन्च्ड ध्रुव फॉर टैलेंटेड स्टूडेंट्स ऑन डैश. हियर आंसर इज October 10, 2019. MHRD लॉन्च्ड ध्रुव फॉर टैलेंटेड स्टूडेंट्स ऑन डैश. आंसर इज October 10, 2019. Additional information is in ISRO. Which place MHRD launched Dhruv for talented students? Which place? In ISRO headquarter Bengaluru. And by whom? HRD Minister Ramesh Pokhriyal. It is called Pradhan Mantri Innovative Learning Program. So, इसका जो है इसको क्या कहा जाता है ध्रुव को? इसको कहा जाता है प्रधान मंत्री इनोवेटिव learning program. So friends, you have no need to learn this additional information, but you have a great need to revise this additional information too. So friends, let's move to next question. Dearness allowance increased by 5% for central government employees on dash. Answer is October 9, 2019. Next question is 50th IFFI, yani ki IFFI 2019 to be held in Goa on dash. Friends, the full form of IFFI is International Film Fair of India. International Film Festival of India. So, ये 2019 जो है कहाँ पे गोवा में जो held हुआ है, कब हुआ है ये? November 20 से लेके 28 तक, और year 2019 में. अच्छा, और एक चीज और है, अगर पूछते हैं कि 50th IFFI 2019 in partnership with Russia held on कब? October 9, 2019. अगर आपको partnership दिख जाता है with Russia, तो आपने date जो लिखनी है वो लिखनी है October 9, 2019. और अगर जो है आपको खाली दिखता है held in Goa on dash, answer is November 20 से लेके 28 तक 2019. Next question is approval for fourfold hike to families of battle casualties on dash. Answer is October 5, 2019. Approval for fourfold hike to families of battle casualties on dash. Here answer is October 5, 2019. जो battle casualties हुए हैं हमारे जवान देश की खातिर, उनकी जो families हैं, उनकी जो फोरफोल्ड अप्रूवल फॉर फोरफोल्ड हाइक टू फैमिलीज, उनकी फैमिलीज को जो भी अलाउंसेस वगैरह मिलते हैं उसमें जो है 4 गुना बढ़ोतरी करने का फैसला लिया गया. कब? October 5, 2019 को. और बाय किनके द्वारा लिया गया? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह. नेक्स्ट क्वेश्चन इज इको फ्रेंडली क्रैकर्स लॉन्च्ड ऑन डैश. आंसर इज October 5, 2019.
नेक्स्ट क्वेश्चन इज किसके द्वारा जो है इको फ्रेंडली क्रैकर्स जो है किसके द्वारा लॉन्च किया गया? बाय हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन। एम क्या था? टू कंट्रोल एयर पोल्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज इंडियाज फर्स्ट प्लांट टू प्रोड्यूस डीजल फ्रॉम प्लास्टिक वेस्ट ओपन्ड इन डैश। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंडियाज फर्स्ट प्लांट टू प्रोड्यूस डीजल फ्रॉम प्लास्टिक वेस्ट ओपन्ड इन डैश आंसर इज मथुरा। कब ओपन्ड ऑन अगर यहाँ पे होता तो होता ये आता October 4, 2019। अच्छा अभी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, द प्लांट विल एलिमिनेट 5 मीट्रिक टन ऑफ प्लास्टिक एवरी ईयर। 5 मीट्रिक जो प्लास्टिक है, 5 मीट्रिक टन प्लास्टिक जो है उसको हर दिन जो है ये कन्वर्ट करेगा किसमें? डीजल बनाएगा उसका ये, ठीक है, वेस्ट मटेरियल का, प्लास्टिक वेस्ट का जो है डीजल बनाएगा। सो दिस इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, इंडियाज फर्स्ट प्लांट टू प्रोड्यूस डीजल फ्रॉम प्लास्टिक वेस्ट ओपन इन डैश आंसर इज मथुरा। ओपन ऑन होता तो आता October 4, 2019। नेक्स्ट क्वेश्चन इज न्यू स्ट्रेटेजिक डिस इन्वेस्टमेंट प्रोसेस अप्रूवल ऑन। न्यू स्ट्रेटेजिक डिस इन्वेस्टमेंट प्रोसेस अप्रूवल ऑन आंसर इज October 4, 2019। चीफ जस्टिस 27 हाई कोर्ट्स अपॉइंटेड ऑन। चीफ जस्टिस 27 हाई कोर्ट्स अपॉइंटेड ऑन आंसर इज October 3, 2019 बाय प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद। जो चीफ जस्टिस होते हैं इनकी जो है अपॉइंटमेंट की किसने? प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने। प्रेसिडेंट ही करता है जो ये जो चीफ जस्टिस वगैरह होते हैं इनकी अपॉइंटमेंट जो है। सो October 3, 2019 को की उन्होंने। द चीफ जस्टिस ऑफ हिमाचल प्रदेश इज डैश आंसर इज लिंगप्पा नारायणा स्वामी। द चीफ जस्टिस ऑफ हिमाचल प्रदेश इज डैश आंसर इज लिंगप्पा नारायणा स्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द चीफ जस्टिस ऑफ सिक्किम इज डैश आंसर इज अरूप के गोस्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द चीफ जस्टिस ऑफ पंजाब एंड हरियाणा इज आंसर इज रवि शंकर झा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द चीफ जस्टिस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर यूटी इज आंसर इज जस्टिस गीता मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन इज स्वच्छ सर्वे भारत दिवस 2019 इनॉग्रेटेड बाय। स्वच्छ भारत दिवस 2019 इनॉग्रेटेड बाय आंसर इज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। कब? October 2, 2019। कहां पे? इन अहमदाबाद। स्वच्छ भारत दिवस 2019 इनॉग्रेटेड बाय आंसर इज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। कब? October 2, 2019 और कहां पे? इन अहमदाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेशनल रूरल सैनिटेशन स्ट्रेटेजी लॉन्च 2019-20 ऑन डैश आंसर इज September 27, 2019 बाय होम बाय मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। नेशनल रूरल सैनिटेशन स्ट्रेटेजी लॉन्च 2019-20 डैश आंसर इज September 27, 2019। नेक्स्ट क्वेश्चन इज बैम्बू वाटर बॉटल एंड अदर प्रोडक्ट्स लॉन्च्ड एट KVIC ऑन डैश आंसर इज October 1, 2019। फ्रेंड्स दिस क्वेश्चन इज आल्सो इम्पॉर्टेंट, बैम्बू वाटर बॉटल एंड अदर प्रोडक्ट्स लॉन्च्ड एट KVIC ऑन डैश आंसर इज October 1, 2019 बाय होम यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी एंड वेयर इन न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फुल फॉर्म ऑफ KVIC इज डैश आंसर इज खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन। खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज डिजिटल सेंसस विल बी हेल्ड इन 2021 वाज अनाउंस्ड बाय होम मिनिस्टर अमित शाह ऑन डैश आंसर इज September 23, 2019। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स, प्रिपेयर वेल परफॉर्म वेल। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज आप लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपके पास समय के अनुसार पहुंच जाए। थैंक्स फ्रेंड्स, बाय बाय।